हेलो गाइस, जानकी रसोई में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं कच्चे हल्दी की लड्डू, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही अच्छा है और बहुत ही सेहतमंद है। ठंड में इसे खाया जाता है। तो सबसे पहले मैं इसे छील कर इसी तरह छोटे छोटे काट लूँगी। काटने के बाद हम इसे मिक्सी जार में लेके थोड़ा थोड़ा इसे पीस लेंगे दरदरा। इसे पानी बिल्कुल नहीं डालना है। तो मैं इसे पीस लेती हूँ। मैंने इसे पीस लिया है और इसी तरह आपको दरदरा पीसना है, ज़्यादा बारीक एकदम फाइन नहीं करना है। मैंने इसे थोड़ा मोटा ही रहने दिया है। तो इसी तरह आप पीस लीजिएगा। अब मैंने गैस पर कढ़ाई चढ़ा दिया है। अब हम उसमें घी डाल देंगे। तो मैंने यहाँ थोड़ा सा घी डाल दिया है पहले। फिर मैं इसमें अब मखाने डाल दूँगी और मखाने को अच्छे से भून लेंगे हम, जब तक वो क्रंची नहीं हो जाए, थोड़ा सा लाल नहीं हो जाए, तो तब तक आपको भुनना है। मखाने भुनने के बाद हम मखाने को निकाल लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा घी डाल के और इसी तरह बादाम भी भून लेंगे। मैं यहाँ 1 कटोरी बादाम भून लेती हूँ। जब ये बादाम का कलर चेंज होने लगे और तो समझ लीजिए कि भुना गया है। अब इसी तरह से हम अखरोट भी भून लेंगे। अखरोट के बाद मैं काजू भी इसी तरह से भून लेती हूँ। काजू भूनने के बाद हम इसे निकाल लेंगे अच्छे से और फिर इसी में ही हम किशमिश भी डाल के भून लेंगे। तो किशमिश को भी हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, थोड़ा ही भूनना है। वो देखिएगा आप फूल के एकदम मोटा हो जाएगा, अच्छे हो जाएंगे, तो आप निकाल लीजिएगा उसे। बस ये हमारा किशमिश भी तैयार है। हम किशमिश को भी निकाल लेते हैं। अब मैंने घी डाला है कढ़ाई में और इसी में मैं जो हल्दी दरदरा हमने पीस के रखा था तो उसे डाल देंगे और इसे भी अच्छे से भूनेंगे और लगातार चलाते रहेंगे। इसे भूनने में टाइम लगता है थोड़ा, तो थोड़ा पेशेंस रखिएगा। आपको 10 मिनट तो लगेगा ही, 10 से 15 मिनट लगेगा। और गैस का फ्लेम मीडियम ही रखिएगा और अच्छे से इसे भूनिएगा। भूनने के बाद जब ये अच्छे से भुना जाएगा तब इसमें से घी छोड़ने लगेगा। तो हम अब इसमें खसखस डाल देंगे और इसे भी अच्छे से चला लेंगे ताकि ये भी अच्छे से भुना जाए। 5 मिनट तक हम इसे अच्छे से भूनेंगे और 5 मिनट के बाद हम इसे देखेंगे तो ये हो गया है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ और इसी कढ़ाई में ही हम पानी थोड़ा डालेंगे और थोड़ा सा पानी डाला है। अब मैं इसमें गुड़ पाउडर डाल दूँगी और हमें अच्छे से पकाना है और इसकी एक अच्छी सी चाशनी बनानी है। तो जल्दी जल्दी हम चाशनी बना लेते हैं, क्योंकि चाशनी बनने में टाइम नहीं लगेगा और हमें ज़्यादा मोटी चाशनी पर नहीं बनानी है कि खूब कड़क चाशनी बनानी है। तो बस ऐसे उबाल आ जाए, और क्योंकि हमको सॉफ्ट लड्डू ही बनाना है। 2 से 3 मिनट तक ही पकाएं, ज़्यादा ना पकाएं, नहीं तो लड्डू बहुत हार्ड हो जाएंगे। अब इसमें जो भी हल्दी का मैंने पाउडर डाल दिया है और ड्राई फ्रूट पाउडर डाल दिया है और सफ़ेद मिर्च ले लिया है, इसका भी पाउडर बना लूँगी, उसे भी डाल देंगे। ये बहुत ही हेल्दी होता है। जो भी हमारे शरीर में दर्द होती है सर्दियों में और जोड़ों में पेन होता है, उसके लिए बहुत ही अच्छा रहता है। तो ये आपको ठंड से भी बचाता है। बच्चे बड़े बूढ़े सब खा सकते हैं इसे। रोज़ाना की 1 लड्डू खाइए और शरीर में आपको ताकत देगा, एनर्जी देगा और ठंड से हमेशा बचाए रखेगा। और ठंडा होने के बाद इसे आप इस तरह से गोल गोल लड्डू बना लीजिए इसका। अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट करना ना भूलिए। और देखिए लड्डू बनकर तैयार हो गया है और कैसा लग रहा है मुझे ज़रूर बताइएगा।